तो हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गोलू। आप देख रहे हैं गोलू टेक्निकल। मैं आपके लिए फिर आज एक नई वीडियो लेके, और इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप वीडियो रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे मैं लेटेस्ट वीडियो आपको जल्दी से मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट एप्लीकेशन आपको ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल हो जाएंगी, वाइंग। तो इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकेंगे। तो मैं सिंपली इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये गेट स्टार्ट पे कुछ लिखा है, और ये देख सकते हैं वीडियो रिंगटोन की कुछ क्लिप भी जो है। तो ये कुछ परमिशन मांगेंगे, उसे अलाउ कर दीजिए। जैसे सेट अलाउ अलाउ, तो ऑल सेट पे क्लिक कीजिए। और ये अपने नंबर मांगेगा, तो मैं अपना नंबर डाल देता हूँ उसमें। जैसे ये मेरा नंबर है तो मैंने डाल दिया। इस पर कोई एक वेरीफाई कोड आएगा, वो वेरीफाई कोड मुझे इसमें डालना है, 995482। ये मेरा वेरीफाई कोड है। तो ये इस तरह से ये आएगा, और ऊपर लिखा हुआ है माई रिंगटोन बॉलीवुड एडिट। तो इस पे क्लिक करना है अपन को। तो अपलोड रिकॉर्ड और वीडियोस, तो अपलोड पे क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करके कोई भी वीडियो चूज कर लीजिए। जैसे ही मैं ये कर लेता हूँ, तो नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ मैं। नेक्स्ट पे क्लिक किया, एक बार और नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, और यहाँ पे कुछ भी डाल दीजिए ऐसे ही, और ऐड कर दीजिए, और अपलोड पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे टैग्स डाल सकते हैं, वीडियो सो अदर कैन फाइंड इट। आप फाइंड कर सकते हैं टैग डाल के, और अपलोड पे क्लिक कीजिए। तो कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए, और फिर ये कुछ पब्लिक वीडियो गाइडलाइंस की बोलेगा, तो उसे एग्री कर दीजिए, और फिर ओके कर दीजिए। तो ये मैं आपको फ़ोन लगा के दिखाता हूँ कि ये मेरे फ़ोन में लगी या नहीं लगी। तो मैं आपको फ़ोन करके दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम में आता है, यूज़ में आता है। प्रूफ दे देता हूँ आपको। तो मैंने फ़ोन लगा दिया है। मेरे जो नंबर मैंने वेरीफाई किए थे इसमें, ये आप देख सकते हैं, ये अमित भट्ट देख सकते हैं आप। तो देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। तो यही थी अपनी वीडियो। बने रहे अपने चैनल पे, और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ अगली एक एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।